एवरीवन, आई एम वैशाली। जैसे कि मैंने प्रोनाउंसिएशन के पिछले वीडियो में बताया था कि वोवेल लेटर्स ए ई आई ओ यू का उच्चार हम अलग अलग साउंड्स के साथ करते हैं। आज का हमारा लेटर है ई। आई होप कि आपने लेटर ए का वीडियो, प्रोनाउंसिएशन वीडियो जरूर देखा होगा। चलिए अब देखते हैं ई के कौन से साउंड्स होते हैं। ई का प्रोनाउंसिएशन करते वक्त हम कभी उसे ए, कभी अ, कभी ई और कभी ई अ ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। फर्स्ट ए, देखो यहाँ पे ई लेटर का प्रोनाउंसिएशन हम ए ऐसे करने वाले हैं। आई स्पेंड 2000 रुपीज ऑन दिस ड्रेस। मैंने इस ड्रेस पे 2000 रुपए खर्च किए। अटेंशन, होटल, बेड, बेल, सेल, डेस्क, डेप्थ, रेंट, सेक्शन, लेग, लैंड, सेंड, जेली, हेल्प, ट्रेंड। इन सारे वर्ड्स में हम लेटर ई का उच्चार ए ऐसे कर रहे हैं। अब देखते हैं लेटर ई का उच्चार हम अ कब करते हैं। गंगा रिवर इज कंसिडर्ड वेरी सैक्रेड रिवर। गंगा इस नदी को बहुत पवित्र नदी माना गया है। यहाँ पे रिवर में हम ई का उच्चार अ ऐसे कर रहे हैं। एजेंट, सर्टिफिकेट, पोस्टर, मर्च, शॉवर, टोकन, वेफर, सर, लैडर, एफ्लुएंट यानी कि अमीर। तो इन सारे वर्ड्स में हम ई का उच्चार अ ऐसे कर रहे हैं। चलिए अब देखते हैं हम ई लेटर का उच्चार ई ऐसे कब करते हैं। वी आर वर्किंग अंडर एक्सट्रीम प्रेशर। वी हैव टू कंप्लीट द टास्क टुडे। आज हम अत्यधिक दबाव में काम कर रहे हैं। हमें यह कार्य आज ही कंप्लीट करना है, यानी कि आज पूरा करना है। यहाँ पे कंप्लीट और एक्सट्रीम, यहाँ पे हम ई ऐसे उच्चार कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए एक्सट्रीम में फर्स्ट ई को हम ए बोल रहे हैं, एक्सट्रीम। यहाँ पे हम ई ऐसे बोल रहे हैं। तो अगर आपको ई का उच्चार ये अलग अलग तरह से कहाँ कैसे होता है याद रखना है, तो बेस्ट वे है कि आपको इंग्लिश वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन बार बार सुनना पड़ेगा। जितने ज्यादा आप इंग्लिश वीडियोस देखोगे उतनी ही ज्यादा आपकी वोकेबलरी बढ़ेगी और आपका प्रोनाउंसिएशन भी स्ट्रांग होगा। ठीक है, तो अब देखते हैं ही, शी। एवरीबॉडी नो, यहाँ पे हम ई का उच्चार ई ऐसा करते हैं। इफिट यानी कि जो आदमी कमजोर होता है उसके लिए इफिट ये वर्ड यूज किया जाता है। मेनियल मीन्स मिनियल यानी कि बोरिंग वर्क। कन्वीन यानी कि टुगेदर, एक साथ आना और काम करना। ठीक है, तो इस वे से हम ई लेटर का उच्चार ई ऐसे कर रहे हैं। अब देखते हैं हम ई का उच्चार ई ऐसे कब करते हैं। प्लीज टेल मी द रेसिपी। यहाँ पे ई का उच्चार हम ई ऐसे कर रहे हैं। प्लीज मुझे इसकी रेसिपी बताओ। ईयर, टीयर, सिमिली यानी कि उपमा। तो इन सब में हम ई का उच्चार ई ऐसे कर रहे हैं। अब देखते हैं ई का उच्चार हम ई अ अब ऐसा कब करते हैं। आई मियरली वॉन्टेड टू सी इट। मैं बस इसे देखना चाहती थी। एटमोस्फियर, स्पीयर, मियर, मियरली, इन सारे वर्ड्स में हम ई का उच्चार ई अ ऐसे कर रहे हैं। तो ये जो हमारे वोवेल लेटर्स ए, ई, आई, ओ, यू, ये अलग अलग वे से प्रोनाउंस किए जाते हैं। अब तक हमने लेटर ए और लेटर ई का उच्चार देखा है।
आगे भी मैं आपके लिए वीडियोस लाने वाली हूँ। मैं आपके लाइक्स और कमेंट्स का इंतजार करूंगी। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। बाय बाय एंड टेक केयर।